मम्मी ये देख पापा के संग सो सर कैसे रखा है? कैसे सोए तुम? सोने की स्टाइल देखो उसकी। इंसान की तरह सोती है। अरे बाप ओए गुड मॉर्निंग हेलो गुड मॉर्निंग का भी सुनती है और इसका कह रहा था मेरे को मत ये तो उठाओ। फोन भी देखती है। इसका मतलब है कि मेरे को मत उठाओ। फोन बंद कर दिया ना तो अपना भी सो गई। दोनों सोए। चल गुड मॉर्निंग और उठ जा, स्कूल नहीं जाना।